अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, गर्मियों की निस्बत सर्दियों में वायरल बीमारियां बहुत ज्यादा फैलती हैं। अक्सर औक़ात आपने देखा होगा कि सर्दियों के दौरान बहुत सारे दोस्तों के बर्ड्स मरना शुरू हो जाते हैं और उनको बहुत ज्यादा नुकसान होता है। सर्दियों से अपने बर्ड्स को कैसे बचाना है, इसके बारे में तो ऑलरेडी मैं अपनी वीडियो बना चुका हूं, मगर आज की वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि वो कौन सी 5 ऐसी बीमारियां हैं जो कि अगर आपके शेड के अंदर दाखिल हो जाए तो वो तमाम के तमाम बर्ड्स को लग सकती हैं। कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जो कि अगर एक बर्ड्स को हो तो उससे दूसरे बर्ड्स को कोई नुकसान नहीं पहुंचता, मगर बाज़ बीमारियां ऐसी होती हैं अगर वो एक बर्ड्स को लगती हैं तो उससे वो तमाम बर्ड्स को लग सकती हैं। आज की वीडियो में भी हम यही डिस्कस करेंगे कि वो कौन सी बीमारियां हैं, जिसमें नज़ले से लेकर एंडी तक की बीमारियां शामिल हैं। मगर वीडियो की तरफ जाने से पहले जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे बर्ड्स लवर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन जरूर दबाएं ताकि उन्हें आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। जो सबसे पहली बीमारी है जिसका हम जिक्र करेंगे वो है नज़ला। चूंकि आपको मालूम है कि सर्दियों के दौरान नज़ला बहुत ज्यादा होता है, ख्वाह वो इंसान हो या फिर जानवर। अगर आप अपने बर्ड्स की अच्छे तरीके से केयर नहीं करते हैं, उनके केज का टेम्परेचर मेंटेन करके नहीं रखते हैं, तो आपको मालूम है कि नज़ले के जितने भी जरासीम हैं वो ठंडे मौसम में ज्यादा नशोनुमा पाते हैं और आपके बर्ड्स के केज के अंदर भी वो नशोनुमा पा सकते हैं। इसलिए सबसे पहले तो आप अपने बर्ड्स के केज को अच्छे तरीके से मेंटेन करके रखें, उसको प्लास्टिक की शीट से कवर करके रखें और उसके अंदर किसी भी हीटर का या फिर ऐसी किसी भी चीज का इस्तेमाल करें जिससे उसके केज का टेम्परेचर ज्यादा हो। दूसरा, इसके अलावा आपको चाहिए कि जिस किसी भी बर्ड्स को नज़ला हो जाए तो आप उसको सबसे पहले बाकी बर्ड से अलग करें। आपको कैसे मालूम पड़ेगा कि आपके बर्ड्स को नज़ला है, इसलिए हमें चाहिए कि हम सबसे पहले इसकी अलामात के बारे में बात करें। जिन बर्ड्स को नज़ला हो जाता है सबसे पहले तो वो सुस्त होकर बैठना शुरू कर देते हैं, क्योंकि स्टार्टिंग के अंदर आपको बज़ाहिर दिखाई नहीं दे रहा होगा कि आपके बर्ड्स को नज़ला है या कुछ और है, मगर जब कभी भी आप देखेंगे कि आपका कोई बर्ड सुस्त होकर किसी भी एरिया में बैठा हुआ है या फिर अपने परों को खोल के बैठा हुआ है तो इसका मतलब है या तो आपके केज का टेम्परेचर कम है या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपका बर्ड्स बीमार है। वही वक्त होगा कि आप अपने बर्ड्स को पकड़ें, उसे चेक करें कि आपके बर्ड्स को क्या बीमारी है। अगर उसके पाँव गर्म है तो इसका मतलब है उसे टेम्परेचर है, और अगर उसकी आंखों में से या उसकी नाक में से पानी निकल रहा है तो इसका मतलब है कि आपके बर्ड्स को नज़ला हो चुका है। नज़ले में और कुरेजे में थोड़ा सा डिफरेंस है। जो नेक्स्ट चीज़ है वो कुरेजे की है, मैं आपको बताऊंगा कि इसमें और उसमें क्या फ़र्क होगा। इसी तरह जिन बर्ड्स को नज़ला बहुत ज़्यादा होता है उन बर्ड्स के आंखों के इर्द गिर्द में से पानी निकलने की वजह से जो बाल होते हैं वो मुकम्मल तौर पे झड़ जाते हैं और आंखों के गिर्द उनके फीदर्स नहीं होते हैं। इसी तरह उनकी जो नाक का एरिया होता है वो भी गीला होता है और वहाँ से भी फीदर्स गिरना शुरू हो जाते हैं। मगर ये उस कंडीशन में होता है जब आपके बर्ड्स के अंदर नज़ले की कंडीशन बहुत ही ज़्यादा हो जाती है। हमेशा याद रखें कि नज़ला एक ऐसी बीमारी है जो कि एक बर्ड से दूसरे बर्ड्स को बआसानी लग सकती है। ख्वाह वो कोई भी सीड अगर एक बर्तन में खा रहे हों या पानी एक बर्तन में पी रहे हों या फिर अगर वो पेयर हैं और एक दूसरे के साथ जुड़ के बैठे हुए हैं तो इससे नज़ला एक से दूसरे बर्ड्स तक पहुंच सकता है। नज़ले का अगर आप स्टार्टिंग में ही इलाज नहीं करते हैं तो आपको सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आ सकती है कि आपके बर्ड्स इससे ज़्यादा बीमार हो सकते हैं और आपकी बर्ड्स की डेथ भी हो सकती है, क्योंकि जो बर्ड्स बीमार होता है और उसकी बीमारी ज़्यादा हो जाती है तो वो खाना पीना छोड़ देता है, और जब कभी भी कोई बर्ड्स खाना पीना छोड़ देता है या फिर वो कम कर देता है तो वो बर्ड सोखड़े में जाना शुरू हो जाता है, और जब कोई बर्ड सोखड़े में चला जाता है तो उसका रिकवर करना हमारे लिए बहुत मुश्किल होता है। क्योंकि सबसे पहली चीज़ तो ये होती है कि हमें पता लगाना चाहिए कि किस वजह से बर्ड सोखड़े में गया है, और जब हमें पता लग जाए कि किस वजह से बर्ड सोखड़े में गया है तो हमें उसका इलाज करना पड़ता है, और फिर बर्ड्स को रिकवर करना थोड़ा ज़्यादा मुश्किल होता है, इसलिए आप स्टार्टिंग में ही इसका इलाज करें। इसके अलावा बर्ड्स को सांस लेने में बहुत ही मुश्किल पेश आती है। आपने अक्सर औक़ात महसूस भी किया होगा कि आपके बर्ड्स के सीने में से आवाज़ें निकलती हैं जो कि नज़ले की एक अलामत है या फिर उसके सांस लेने में उसे कोई भी मुश्किल पेश आ रही है। इसके अलावा जब बर्ड सांस ले रहा होता है, वो किसी स्टिक के ऊपर बैठा होता है तो उसकी जो दुम होती है वो हिल रही होती है। जब कभी भी आपके बर्ड्स में ये निशानियां पाई जाए तो आप समझ जाएं कि आपके बर्ड्स को नज़ला हो चुका है। नज़ले के लिए जो सबसे बेहतरीन इलाज है वो इरिनेक है। इरिनेक के 2 कतरे आप अपने बर्ड्स को सुबह और 2 कतरे शाम को पिलाएं। अगर आप इसको 4 से 5 दिन पिलाते हैं तो आप देखेंगे कि आपका बर्ड्स मुकम्मल तौर पर ठीक हो जाएगा। मगर जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं कि जो बर्ड्स बीमार होता है उसे सबसे पहले आपने अलग करना है, उसे किसी भी हॉस्पिटल केज के अंदर आप अलग करके बंद करके रख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आपके बर्ड्स हेल्दी रहें और उनको नज़ले की बीमारी ना हो तो आपको चाहिए कि आप सफ़ेदे के पत्ते अगर आपको कहीं से भी मिलते हो या फिर सफ़ेदे की टहनियाँ आपको कहीं से मिलती हो तो वो ला के अपने बर्ड्स के केज के अंदर कम से कम हफ्ते में 1-2 मरतबा ज़रूर रख दिया करें। इससे ये फ़ायदा होता है कि आपके बर्ड्स जब इसे खाते हैं तो आपके बर्ड्स इससे हेल्दी रहते हैं और आपके बर्ड्स को सर्दी भी ज़्यादा महसूस नहीं होती है, और इसके अलावा आपके बर्ड्स का जो रेशा होता है या फिर अगर उसकी सांस में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो वो इससे क्लियर हो जाता है। आप सफ़ेदे की पत्तों की चाय भी बना के अपने बर्ड्स को पिला सकते हैं। आप सफ़ेदे के पत्ते ले लें, बेशक अगर आपको अपने पास से नहीं मिल रहे हैं तो कहीं से भी आप लाके इन्हें ड्राई करके रख भी सकते हैं, और ड्राई करने के बाद आप इन्हें हफ्ते में 1 मरतबा 1 चम्मच 1 लीटर पानी के अंदर डाल के अच्छे तरीके से बॉयल करें और उसे ठंडा करने के बाद किसी भी बोतल के अंदर स्टोर करके रख दें,
और आप अपने बर्ड्स को हफ्ते में 1 या 2 मरतबा उस पानी में से ज़रूर दिया करें। इसी तरह आप अपने बर्ड्स को अदरक की चाय पिला सकते हैं, जो कि बहुत ही बेहतरीन चीज़ है। स्पेशली बर्ड्स के लिए एक एंटीबायोटिक का काम भी करती हैं और उसके अलावा आपके बर्ड्स के अंदर क़ुव्वत मुदाफ़ियत को भी बढ़ाती हैं और आपके बर्ड्स को सर्दी लगने भी नहीं देती हैं। अगर इन चीज़ों को आप फॉलो करते हैं तो आपके बर्ड्स को नज़ला नहीं हो सकता और आपके बर्ड्स उससे बहुत ही अच्छे तरीके से महफूज रह सकते हैं। जो दूसरी चीज़ है वो है पॉक्स। पॉक्स की बीमारी एक ऐसी बीमारी है जो कि मुख्तलिफ बर्ड्स में होती है और इससे प्रॉब्लम ये पेश आती है कि जब कभी भी आपके बर्ड्स को पॉक्स की बीमारी लग जाए और आप इसे अगर अर्ली स्टेज में कंट्रोल नहीं करते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा हो जाती है। और बाज़ों का तो मैंने ऐसा भी देखा है कि बर्ड्स की आंख भी ख़त्म हो जाती है, उनकी मुकम्मल आंख बिल्कुल सूख जाती है और उस आंख से उसे कुछ भी नज़र नहीं आता। अक्सर औक़ात पॉक्स की बीमारी मच्छर के काटने से होती है या फिर गंदगी की वजह से होती है। जब कभी भी आपके केज के अंदर मच्छर होते हैं तो हमेशा याद रखें कि आपके बर्ड्स को वो आंखों के गिर्द काटेगा, क्योंकि बाकी बदन के ऊपर उसके फीदर्स होते हैं, जबकि आंखों के गिर्द जो रिंग होता है वहाँ पे फीदर्स नहीं होते हैं। या इसी तरह वो टांगों पे काटेगा। मगर जब कभी भी आपके बर्ड्स को मच्छर आंखों के इर्द गिर्द काटता है तो बर्ड्स उसको खारिश करना शुरू कर देता है और जब कभी भी बर्ड्स अपनी आंखों को जख्मी कर देता है या फिर अपनी आंखों के इर्द गिर्द जो रिंग होता है उसे जख्मी कर देता है तो इससे इन्फेक्शन पैदा हो जाती है, जिसकी वजह से आंख में से पानी निकलना शुरू होता है और बर्ड्स की आंख बिल्कुल लाल हो जाती है। और अगर ये इसी तरह ज़्यादा होता रहे तो ये बर्ड्स की आंख इतनी लाल हो जाती है जैसे कि मुकम्मल तौर पे गोश्त का एक टुकड़ा हो। जब कभी भी आप महसूस करें कि आपके बर्ड्स को पॉक्स की बीमारी लग चुकी है तो आपको चाहिए कि आप सबसे पहले उस बर्ड्स को बाकी बर्ड से अलग कर दें, क्योंकि जितने बर्ड्स को भी इसके जरासीम लगेंगे उन बर्ड्स को ऑटोमेटिकली पॉक्स होता रहेगा। पॉक्स का सबसे बेहतरीन इलाज ये है कि आप अपने बर्ड्स को पकड़ें, उसकी आंख को आप दिन में कम से कम 3 मरतबा अर्क के गुलाब से साफ़ किया करें और उसके बाद उसकी आंख के अंदर मीठा क्लोर के 2 ड्रॉप सुबह, 2 ड्रॉप दोपहर और 2 ड्रॉप शाम को कर दिया करें। पॉक्स की बीमारी बर्ड्स में बहुत जल्दी आ जाती है, मगर इसको निकालने के लिए बहुत ही मुश्किल पेश आती है। आपको बहुत ही सब्र तहम्मुल से काम लेना होगा। अगर आपके बर्ड्स के अंदर पॉक्स की बीमारी है तो उस बर्ड से आपने कभी भी ब्रीड नहीं लेनी, उसे मुकम्मल तौर पे अलग कर लें जब तक वो मुकम्मल तौर पे ठीक नहीं होता। इसके अलावा आप अपने बर्ड्स के केज की अच्छी तरीके से सफाई करें और अगर आपके बर्ड्स के केज के अंदर मच्छर हैं तो उसके लिए कोई ना कोई बंदोबस्त ज़रूर करें ताकि आपके बाकी के बर्ड्स को मच्छर ना काट सकें। जो तीसरे नंबर पे चीज़ है वो है कुरेज़ा। कुरेज़े के बारे में आपने सुना होगा या फिर आपने देखा होगा। कुरेज़े में भी बर्ड्स की आंखों में से और उसकी नाक में से पानी निकलना शुरू हो जाता है, मगर जैसा कि मैंने आपको बताया था कि नज़ले में और कुरेज़े में डिफरेंस है। नज़ले के दौरान बर्ड्स की आंख में से जो पानी निकलता है वो सिर्फ पानी होता है, उसके अंदर कोई भी चिकनाहट नहीं होती है और वो बर्ड्स के आंख के इर्द गिर्द में से बाल हटाना शुरू कर देता है। जबकि कुरेज़े के अंदर आंख में से जो पानी निकलता है तो बहुत ही ज़्यादा स्टिकी होता है, वो एक पीपनुमा होता है और जब ये आंख से निकल आता है और जब बर्ड्स रात को सोता है और सुबह उठता है तो इसकी आंखें मुकम्मल तौर पे चिपक चुकी होती हैं। इसके अलावा इसकी दूसरी पहचान यह है कि बर्ड्स का जो मुंह होता है ये सूजना शुरू हो जाता है और आपको ऐसा लगता है जैसे कि इसके अंदर पीपनुमा है। दूसरा, अगर आप बर्ड्स को पकड़ें और उसे फील करें तो आपके उसके फेस में से बदबू आना शुरू हो जाएगी। आपको फील होगा कि एक डिफरेंट टाइप की बू उसके फेस से आ रही है, जो कि कुरेज़े की एक निशानी है। इसके अलावा बाज़ोक़ात आपके बर्ड्स को इसी बीमारी के दौरान लूज मोशन भी शुरू हो जाता है, वो खाना पीना कम कर देता है और बाज़ोक़ात इसका मुंह इतना ज़्यादा सूज जाता है जैसे कि इसके मुंह के ऊपर दाने नुमा है और बाज़ोक़ात इसकी आंखों के इर्द गिर्द जो ये पानी जमा हो जाता है ये इतना सख्त हो जाता है कि बिल्कुल पीपनुमा हो जाता है और इसे फिर ऑपरेशन करना पड़ता है, जिसमें से ये पीप निकालनी पड़ती है और उसे अच्छे तरीके से साफ़ करना पड़ता है। जिन फीमेल्स को कुरेज़ा हो जाता है उन फीमेल्स की ब्रीडिंग की शरह भी बहुत कम हो जाती है। वो फीमेल अगर 5 अंडे दे रही हो तो वो 4 अंडे या 3 अंडों पे आ जाती है और इसके अलावा उस फीमेल में कमज़ोरी भी आना शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से वो एग बाइंडिंग का शिकार भी हो सकती है। जिन फीमेल्स को कुरेज़ा हो उन्हें अपने मेल से ज़रूर अलग कर दिया करें, क्योंकि उसका एक रीज़न तो यह है कि ये कुरेज़ा एक बर्ड से दूसरे बर्ड्स तक फैल सकता है। इसकी वजह से आपका जो मेल होगा उसमें भी ये प्रॉब्लम आ जाएगी और इसी तरह अगर आपका मेल बीमार हो जाता है तो उसे अपनी फीमेल से अलग कर दे, क्योंकि अगर ये बीमारी फीमेल के अंदर आ जाती है तो फीमेल्स को इसके साथ और भी कई बीमारियां लग सकती हैं। जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं कि एग बाइंडिंग भी उनमें से एक है, क्योंकि जब फीमेल बीमार होगी अंडे कम देगी और जो अंडे वो देगी तो हो सकता है कि वो सॉफ्ट शेल हो या फिर इसके अलावा हो सकता है कि उसके अंदर ताकत कम होने की वजह से एग बाइंडिंग भी हो सकती है और उसकी वजह से आपकी बर्ड्स की डेथ भी हो सकती है। कुरेज़ा का जो सबसे बेहतरीन इलाज है वो यह है कि आप कोई भी अच्छा सा एंटीबायोटिक यूज़ करें, क्योंकि ये बैक्टीरिया की वजह से होती है, क्योंकि ये एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन होती है। इस वजह से अगर आप इसके लिए एंटीबायोटिक यूज़ करते हैं तो ये बीमारी आपके बर्ड्स में से ख़त्म हो सकती है। कुरेज़े के दौरान बेहतरीन तरीक़ेकार यह है कि टेट्रामाइसिन आप अपने बर्ड्स के लिए यूज़ करें, जो कि आपके बर्ड्स के लिए बहुत ही मुफीद होगा। इसके अलावा आपको चाहिए कि आप अपने बर्ड्स के केज की सफाई ज़रूर करें, क्योंकि जितने भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन होते हैं या जितने भी बैक्टीरिया होते हैं ये गंदगी की जगहों पे ज़्यादा नशोनुमा पाते हैं। अगर आपके बर्ड्स के केज के अंदर गंदगी होगी तो आपके बर्ड्स के केज के अंदर ज़रूर बैक्टीरिया पैदा होंगे और आपके बर्ड्स के लिए वो ख़तरा साबित हो सकते हैं।
जो चौथी बीमारी है वो है माइट्स की। माइट्स की बीमारी बहुत सारे बर्ड्स में बहुत ही आम है। आपने देखा होगा कि अक्सर औकात बहुत सारे बर्ड्स ऐसे होते हैं जिनकी चोंच के इर्द गिर्द या फिर उनकी टांगों के ऊपर खुश्कीनुमा बन जाती है, जो कि माइट्स का एक इशू होता है। ये एक ऐसी बीमारी है जो कि बहुत ही छोटे छोटे माइट्स की वजह से पैदा होती है, जो कि हमें बज़ाहिर आंख से नहीं दिखाई देते। इसको देखने के लिए हमें खूरबीन की ज़रूरत होती है। जिन बर्ड्स को माइट्स का इशू आ जाता है उन बर्ड्स का इलाज बहुत ही आसान है। माइट्स में मुख्तलिफ किस्म के माइट्स होते हैं। माइट्स का इशू जब भी आपके बर्ड्स को आता है तो आपके बर्ड्स की चोंच के ऊपर ये माइट्स अटैक कर देते हैं और आपके बर्ड्स की चोंच के अंदर इतने बुरी तरह छोटे छोटे सुराख कर देते हैं कि बाज़ोकात ये इससे भी ज़्यादा होकर मुकम्मल आर पार सुराख हो जाते हैं। इसके अलावा आपके बर्ड्स की जो नाक का एरिया होता है इसे बुरी तरह मुतासर करते हैं और यही माइट्स बाद में नाक के जरिए और गले के जरिए बर्ड्स की सांस की नाली तक पहुंच जाते हैं, जिसको एयर सेक्स माइट्स कहा जाता है। जब कभी भी आपके बर्ड्स को माइट्स का इशू आता है तो आपको चाहिए कि सबसे पहले उसका इलाज करें। उसे आप अपने बर्ड्स को देखा करें। जिन बर्ड्स की चोंच या फिर उनकी टांगें खुरदरी होना शुरू हो जाती हैं तो आप उन बर्ड्स को पकड़ें और उसका सबसे आसान इलाज ये है कि आप थोड़ा सा कोपेक्स पाउडर लें और उसे वेज़लिन के अंदर मिक्स करके अपने बर्ड्स की टांगों के ऊपर और उसकी नाक के ऊपर कम से कम 3 से 4 दिन इस्तेमाल करें। इसमें अगर आप अपने बर्ड्स को अलग नहीं भी करते हैं तो कोई इतना खास इशू नहीं, क्योंकि अगर आप अपने बर्ड्स का इलाज करते हैं तो ये बहुत ही जल्दी और आसानी के साथ ख़त्म होने वाली बीमारी है। इसके अलावा ये माइट्स बाज़ोकात बर्ड्स की फीदर्स के अंदर भी चले जाते हैं, स्पेशली वो बर्ड्स जो कि बच्चे होते हैं और बॉक्सेस के अंदर पाए जाते हैं। जब कभी भी माइट्स का अटैक उनके ऊपर होता है तो उसका प्रॉब्लम उन्हें बहुत ज़्यादा आता है, चूंकि उनके नए फीदर्स निकल रहे होते हैं जो कि बहुत ही सॉफ्ट होते हैं और उनके अंदर खून होता है। ये माइट्स उनके अंदर सुराख करके उनका खून चूसना शुरू कर देते हैं और उसकी वजह से आप देखते हैं कि आपके बर्ड्स के जो फीदर्स होते हैं, स्पेशली फ्लाइंग फीदर्स, वो बिल्कुल सूखना शुरू हो जाते हैं। और बाज़ोकात आपने देखा होगा कि जब बर्ड्स बॉक्स में से निकल भी आता है तो उसके फीदर्स पूरे नहीं होते हैं। बर्ड्स के फीदर्स ना पूरे होने की 2 वजूहात हो सकती हैं। एक वजह तो फ्रेंच मोल्ट है और दूसरी वजह माइट्स का है। अगर आप अपने बर्ड्स को या फिर उनके बच्चों की केयर नहीं करते हैं तो ये माइट्स आपके बर्ड्स के अंदर बहुत सारे कंडम बच्चे पैदा करना शुरू कर देता है। इसलिए आपको चाहिए कि जब कभी भी आपके बर्ड्स एक क्लच पूरा करते हैं तो उनके मटकियों और बॉक्सेस को साफ करके उसके अंदर कोपेक्स पाउडर डाल दें और कोपेक्स पाउडर डालने के बाद उस बॉक्स को दोबारा से लगा लें ताकि दोबारा से बर्ड्स उनके अंदर ब्रीड कर सके। इसके अलावा जब बर्ड्स के बच्चे होते हैं और वो थोड़े बड़े हो जाते हैं तो उनकी ड्रॉपिंग की वजह से भी बॉक्स बहुत ही जल्दी गंदा हो जाता है। तब भी आपको चाहिए कि आप उनके बॉक्स को साफ किया करें। इसके अलावा एवरमेक्टिन करके एक मेडिसिन आती है जिसका एक कतरा अगर आप अपने बर्ड्स के फीदर्स के अंदर कर देते हैं या फिर इसी तरह उनके बच्चों के स्किन के ऊपर अगर आप कर देते हैं तो वो आपके बर्ड्स के अंदर मुकम्मल तौर पे माइट्स को कंट्रोल करता है। अगर आपके किसी बर्ड्स के अंदर माइट्स हैं तो आपको चाहिए कि हफ्ते में 1 मरतबा एवरमेक्टिन का 1 ड्रॉप उसके फीदर्स के अंदर डाल दें। उससे आपके बर्ड्स के माइट्स मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो जाएंगे। एवीआई की माइट्स कंट्रोल भी इसके लिए बहुत ही बेहतरीन है। आप एवीआई की माइट्स कंट्रोल भी यूज़ कर सकते हैं। जो 5वीं और सबसे खतरनाक बीमारी है वो है एनडी, जिसे न्यू कास्टल डिजीज कहा जाता है, जिसे हम उर्दू में रानी खेत भी कहते हैं। न्यू कास्टल डिजीज एक ऐसी बीमारी है कि जो अगर आपके बर्ड्स के केज के अंदर आ जाए तो आपके केज के अंदर बहुत ज़्यादा बर्ड्स की मौत हो सकती है। न्यू कास्टल डिजीज मुख्तलिफ किस्म के परिंदों के अंदर आता है, जिसमें मुर्गियाँ भी शामिल हैं और छोटे बर्ड्स भी शामिल हैं। ये एक ऐसी बीमारी है जो कि अगर आपके केज के अंदर दाखिल हो जाए तो आपके तमाम के तमाम बर्ड्स का भी सफाया कर सकती हैं। अगर आप इस बीमारी की केयर नहीं करते हैं और इस बीमारी को कंट्रोल नहीं करते हैं तो आपको बहुत ही बड़ा नुकसान हो सकता है। इस बीमारी की पहचान ये होती है कि आपके बर्ड्स सुस्त होकर बैठना शुरू कर देते हैं, सर को हिलाते रहते हैं, खाना पीना छोड़ देते हैं और उन्हें लूज मोशन हो जाता है। लूज मोशन के अंदर उनका येलो या फिर ग्रीन कलर के लूज मोशन होते हैं। इससे आपको पता लग सकता है कि आपके बर्ड्स को एनडी हुई है। इसके अलावा उनके मुंह से और उनकी आंखों में से भी पानी आना शुरू हो जाता है। आपके बर्ड्स स्टिक पे बैठना पसंद नहीं करेंगे, केज के किसी भी कोने में बैठे रहेंगे और खुराक भी अच्छे तरीके से नहीं करेंगे। इस कंडीशन में आपको यह करना चाहिए कि सबसे पहले तो आप उन बर्ड्स को मुकम्मल तौर पे अलग कर दें, या फिर अगर आपके जिस केज के अंदर ये बीमारी है तो उनमें से तमाम के तमाम बर्ड्स को निकाल के किसी दूसरी जगह पे शिफ्ट कर लें, उनकी सिग्रीगेशन करें, यानी कि उनमें से जो ठीक बर्ड्स हैं उनको एक जगह पे रखें और जो इन्फेक्टेड बर्ड्स हैं उनको दूसरी जगह पे रखें। इन्फेक्टेड बर्ड्स को आपको ये करना है कि इनको सॉफ्ट फूड देना शुरू कर देना है, क्योंकि इस बीमारी के दौरान आपके बर्ड्स के निज़ाम जो होता है वो मुकम्मल तौर पर ख़राब हो जाता है, उसका हाजमा ठीक नहीं रहता। सिर्फ और सिर्फ आप अपने बर्ड्स को सॉफ्ट फूड दे सकते हैं ताकि वो जल्द से जल्द हजम हो और आपके बर्ड्स का हाजमा ठीक रहे। जितना आप अपने बर्ड्स को सॉफ्ट फूड देंगे उतना ही ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ कि आपके बर्ड्स खाना पीना छोड़ देंगे, इसलिए आपको चाहिए कि आप अपने बर्ड्स को हैंड फीड ज़रूर करवाएं। हैंड फीड अगर आप अपने बर्ड्स को करवाते हैं तो आपके बर्ड्स के लिए जो एनर्जी दरकार होगी वो कंप्लीट होगी। अगर आप अपने बर्ड्स को हैंड फीड नहीं देते हैं तो आपके बर्ड्स की हो सकता है कि भूख की वजह से भी मौत हो जाए। इस वायरस की जो मुद्दत होती है वो 18 से लेकर 21 दिन तक होती है। 18 से 21 दिन में इसने जितना भी नुकसान करना होता है वो आपके बर्ड्स के केज के अंदर कर देते हैं।
अगर आप 18 से 19 दिन तक अपने बर्ड्स को बचा सकते हैं और अगर आपके बर्ड्स की अल्लाह ने ज़िंदगी रखी हो और वो किसी भी तरीके से बच जाए तो वो बर्ड्स ठीक हो जाता है और वो उसके बाद दोबारा अगर खाना पीना शुरू कर देता है और उसे मुख्तलिफ किस्म के आप मल्टीविटामिन यूज़ करवाते हैं तो वो बर्ड्स कुछ ही महीनों के अंदर अपनी बिल्कुल नॉर्मल रूटीन के ऊपर आ जाता है। इसके अलावा जो बर्ड्स बीमारी से ठीक होते हैं तो आपको चाहिए कि उनको अच्छे से अच्छे मल्टीविटामिन यूज़ करवाना शुरू कर दें और इसके अलावा बी कम्प्लेक्स की मिकदार को बढ़ा दें ताकि आपके बर्ड्स को जो एनर्जी दरकार होती है वो ज़्यादा से ज़्यादा मिल सके और आपके बर्ड्स हेल्दी और एक्टिव हो सकें। एनडी के दौरान जो मेडिसिन आपने देनी है वो है एनडी लासोटा। एनडी लासोटा मेडिसिन आपको किसी भी पोल्ट्री की शॉप से या फिर किसी भी मवेशियात की शॉप से मिल सकती है या किसी भी बर्ड्स के डॉक्टरों के पास अगर आप जाते हैं तो वहाँ से भी आपको ये मिल सकती है। इसे आप अपने बर्ड्स के लिए इस्तेमाल करें और आप देखेंगे कि आपके बर्ड्स बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। ये तो थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। व्हाट्सअप, फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि उन्हें इससे ज़्यादा फायदा हासिल हो। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन जरूर दबाएं ताकि उन्हें आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। बाकी दुआओं में याद रखें, अपना, अपने बर्ड्स का और इर्द गिर्द लोगों का बेहद ख्याल रखें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।